अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा दोस्तों, ये टोयोटा कोरोला एक्सेल आई है पेट्रोल, और ये मिसिंग कर रही है। मिसिंग करने की बहुत सारी वजह होती हैं। पहले मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है, लेकिन मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं, मुख्तलिफ़ वजह होती हैं। इस वजह से ये वीडियो भी हम बना रहे हैं। और गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, इसमें कोई चेक लाइट वगैरह भी नहीं आ रही और गाड़ी फिर भी मिसिंग कर रही है। तो चलें इसमें हम चेक करते हैं कि ये प्रॉब्लम क्या है। तो जो लोग चैनल पर न्यू हो, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और साथ में बेल के निशान पर लाजमी एंटर किया करें, और साथ में वीडियो को लाइक लाजमी किया करें। आप लोग लाइक नहीं करते क्योंकि लाइक व्यूज़ काफ़ी होते हैं, लाइक कम होते हैं। लाइक करने से आपको कोई ख़र्चा नहीं आता, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम और न्यू अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। और बाद लोग तनकीद भी बहुत करते हैं। तनकीद करने वालों के लिए बड़ा दुख होता है कि जो जितना इल्म हमारे पास होता है हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलें ये देख लेते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या तरीका है, हम कैसे चेक करते हैं इसको, तो वो भी आप मज़ीद देख लें और वीडियो को लाइक लाजमी करें। जैसा कि आपने देखा कि गाड़ी में कोई चेक लाइट नहीं आ रही और गाड़ी मिसिंग कर रही है। मिसिंग क्यों कर रही है, तो ये चलिए हम चेक करते हैं। जैसा चेक करने का तरीका होता है आपके साथ इस वजह से बता रहे हैं कि आपके इल्म में इजाफा हो, आपको तरीका समझ। इसके सबसे पहले जो तरीका होता है चेक करने का, इंजेक्टर को चेक करेंगे, इसमें करंट आ रहा है या नहीं आ रहा, पल्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो उसके बाद जो प्रोसेस है, उसके बाद हम इसके इग्निशन कोयल को भी चेक करेंगे, उसके बाद स्पार्क प्लग को भी चेक करेंगे कि स्पार्क प्लग शॉर्ट है। इसके लिए हम ये चेक करेंगे, ये ऐसे विदाउट स्कैनर नहीं है, स्कैनर नहीं कि गाड़ी चेक लाइट दे ही नहीं रही। वैसे हम इसके चेक करेंगे कि इसमें पल्स या करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखिए इसमें टेस्टर जलने का नज़र आ रहा है आपको इसमें, यानी कि जो पल्स हैं वो आ रहे हैं, करंट आ रहा है। यानी कि एक तो इसमें होता है करंट, तो करंट भी चेक करेंगे हम। करंट जो स्विच का करंट होता है, लेकिन स्विच का जो करंट है वो भी आ रहा है, करंट ठीक है इसमें। और उसके बाद हम इसका जो है स्पार्क प्लग और इग्निशन कोयल को भी टेस्ट करेंगे। इग्निशन कोयल चेक करने का क्या तरीका है ये मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा, हम इसको टेस्ट करेंगे। इसकी जो इग्निशन कोयल है उसको टेस्ट करने के लिए हम इसके साथ हमने प्लग लगाया। पहले हमने खोला नहीं, उसको प्लग किया कि हमने इसका करंट चेक करना है। पहले स्टार्ट करें। आगे ज़रा करके दिखाएं, यहाँ पर करंट इसमें नज़र आ रहा है, लेकिन करंट मुझे लग रहा है कि बहुत कम आ रहा है। लेकिन फिर भी हम इसका प्लग चेक करेंगे, स्पार्क प्लग है कि वो शॉर्ट है या काम कर रहा है। अच्छा दोस्तों, जैसे कि स्पार्क प्लग में देखें आप बहुत कम करंट आ रहा है, तो हम दूसरी जो इग्निशन कोयल है उसको भी खोल के टेस्ट करेंगे। दोनों को अपने जो स्पार्क इसका है वो टेस्ट करेंगे कि कैसे दोनों में बराबर करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। तो जो इसके अंदर प्रॉब्लम नज़र आ रही है वो है इसकी इग्निशन कोयल ख़राब। ठीक है, देखें एक इग्निशन कोयल में करंट ठीक से आएगा और एक इग्निशन कोयल में करंट नहीं आएगा। अगर आ भी रहा है तो बहुत कम आ रहा है, तो जिस वजह से गाड़ी में मिसिंग पैदा हो रही है। तो अभी हम दूसरी जो है उसको भी साथ रखेंगे, उसको भी एक स्पार्क प्लग लगा के हम टेस्ट करेंगे। इसमें करंट ठीक आ रहा है। जो हमने पहले कोयल है इसमें अब नहीं आएगा करंट। तो ये एक इसकी इग्निशन कोयल, यानी कि जो बताने की वजह है इसकी इग्निशन कोयल ख़राब है, वो चेंज करनी पड़ेगी। तो अगर आपके साथ इस तरह की प्रॉब्लम आए तो आप उसको बेहतर इग्निशन कोयल चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने आपको तरीका दिखाया, इस तरह से आप देख के समझ के और बआसानी ये फॉल्ट आप ट्रेस कर सकते हैं। क्योंकि इसमें जो चेक लाइट है वो नहीं आ रही थी। ये देखें अभी इसमें करंट एक में आ रहा है और एक में नहीं आ रहा है। अगर दूसरी में आ भी रहा है तो बहुत कम आ रहा है। अगर मिसिंग आपकी गाड़ी में हो तो इस तरह से आप इग्निशन कोयल बाहर निकाल के उसको आसानी आप इस तरह से टेस्ट कर सकते हैं बगैर स्कैनर के, यानी कि विदाउट स्कैनर कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी स्कैनर के। स्कैनर के बगैर इस तरह से अपनी गाड़ी को आसानी से ट्रेस कर सकते हैं फॉल्ट। तो वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें, तो तनकीद करने वाले प्रेस करें।